गाइस, आपने चिकन स्टिक्स के रिव्यू वाले वीडियो को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया है, तो ये रहा वीडियो का सेकंड पार्ट सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। तो गाइस, अब बढ़ते हैं पेडिग्री ड्राई फूड की तरफ। तो गाइस, पेडिग्री का ड्राई फूड काफ़ी ज़्यादा लजीज था, इसलिए मैंने उसे जल्दी जल्दी सफा चट कर दिया। गाइस, अगर आपको वीडियो का सेकंड पार्ट पसंद आया और आप इसका थर्ड पार्ट देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। एम रखते हैं 5 सब्सक्राइबर्स का। थैंक यू।